बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गल सारी सरकार दी है, ये सब मेरे माँ बाप की दुआ है। अस्सलामु अलैकुम। की हाल चाल जे? उम्मीद करना कि सारे भरा खैर नाल होणगे। मैं दुआ करना वा अल्लाह ताला आप सब नू हमेशा सलामत रखे और अल्लाह ताला वतन अजीज़ दी खैर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। साडे एक मोहतरम ने हज़रत अलामा मौलाना कारी मुहम्मद सैफ साहब जिहड़ा कि ननकाना साहब तो बिलोंग करते ने और मेरे को इस तो पहले वो 4 चैनल मिक्सर लैके गए सन न्यू और एक दे के गए सन। ए मिक्सर ये है 3 चैनल। इनू अपग्रेड करना सी ते इहदे जिहड़े भी मामलात सी सर्किट दे USB ड्राइव उस तो बाद ए टोटल वॉल्यूम ए टोटल ये जैक ए लोडनस ए सारे न्यू लगा दिते ने। ठीक है जी। और अंदरों भी ये जिहड़े कैपेसिटर वगैरह मतलब असी बढ़ा दिते ने, यानी कि फिल्ट्रेशन जिहड़ी है ना फिल्ट्रेशन उन्होंने बढ़ा दिता है और माशाल्लाह बहुत ही प्यारा हो गया है। और कारी साहब नाल जिहड़ा मैं वादा कीता सी वो मैं पूरा कीता है और मैं दुआ करना वा अल्लाह ताला इहदे विच अपनी खैर फरमाए, क्योंकि कोई भी काम है ना वो अल्लाह ताला की इजाज़त और मर्जी तो बगैर नहीं हुंदा। ठीक है जी। तो हुण मैं तुहानू माइक लगा के पहले माइक चैक करवाना वा, फिर USB ड्राइव लगा के तुहानू मैं USB भी प्ले करके दिखाना वा और गुजारिश करना वा जदों मैं USB ड्राइव लावां तुसी हैडफोन या हैंड फ्री इधर करो जी, हैडफोन या हैंड फ्री का यूज़ करना है ताकि तुहानू इहदी क्वालिटी का पता चले, इहदी हाई इहदी मिड इहदी लो और इहदा वॉल्यूम। ठीक है जी। और बैलेंस भी तुहानू पता चले अच्छे दे नाल। ठीक है जी। तो ऐसी बिस्मिल्लाह पढ़ के सैट नू ऑन करने हैं। इधर करो जी, बिस्मिल्लाह। इधर करो जी। ए जिहड़ा वॉल्यूम है ये माइक का वॉल्यूम है मास्टर, ए जिहड़ा वॉल्यूम है ये म्यूजिक का है USB ड्राइव का। ठीक है जी। ए हुण तुसीं गौर करना। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह। खस खस जिन्ना कदर न मेरा साहिब नू वड्याइयां साहिब नू वड्याइयां। खस खस जिन्ना कदर न मेरा साहिब नू वड्याइयां साहिब नू वड्याइयां। मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा महल चढ़ाया साया। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह। किबला ए देख लो ए वॉल्यूम भी खुले है, हाई भी खुली है, मिड भी खुली है, लेकिन कोई शोर नहीं, कोई सुरसुराहट नहीं, कोई हमिंग नहीं, कोई विसल नहीं। ए वॉल्यूम खुला है। ठीक है जी। तो हुण मैं तुहानू USB ड्राइव लगा के वो भी चैक करवा देना। ए चैक करो जनाब, ए जनाब असी USB ड्राइव लगा रहे हैं। ए लग गई, ए USB प्ले होगी। ए गौर करना हो। कारी साहब ए चेक करो, ए मैं बैलेंस करन लगा वा दोवें साइडां चल रही हैं। ए एक स्पीकर है, ए दूसरा स्पीकर सारी खुदाई हैंड फ्री ला के चेक करना है, हैंड फ्री ला के। ठीक है। ਇਹਦੇ ਨਾਲ मैं कंट्रोलर ला के रिकॉर्डिंग ये हुई इधर प्ले करनी है। गल समझ गए हो?
ਤੇ ਮੁੱਕਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਆਖਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਭਾਈ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਬਣਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਪਾਵਰ ਐਂਪ ਬਣਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਹੋਮ ਯੂਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਬਣਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਕਿ 2.1 ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਬਣਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਕਿ 올ਡ ਤੋਂ 올ਡ ਐਂਪਲੀਫਾਇਰ ਨੂੰ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਬਰਾਏ ਕਰਮ ਸਾਡੇ WhatsApp ਔਰ ਕਾਲ ਨੰਬਰ ਆਪ ਅਹਬਾਬ ਨੋਟ ਫਰਮਾ ਲਓ 0300 430 5398 0345 430 5398। ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਆਖਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਅਧੂਰੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਮੁਨਾਸਬ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਜ਼ਰਤ ਚਾਹਨਾ। ਦੁਆਵਾਂ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ। ਮਿਲਾਂਗੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।